एक शांत गांव के पेड़ों पर हर सुबह रंग बिरंगे पक्षी गाते थे। उसी में एक हरा भरा तोता था जो बहुत खुश मिजाज और बातें करने वाला था। एक दिन कुछ बच्चे खेलते खेलते उसे पकड़ लेते हैं। वे हंसते हुए उसे एक पुराने पिंजरे में बंद कर देते हैं। तोता पहले तो चुप रहता है, फिर धीरे धीरे उसकी आँखों की चमक खोने लगती है। रात में जब सब सो जाते हैं तो एक छोटा गौरैया वहाँ उड़कर आता है। वह तोते को देखकर कहता है, डर मत, मैं तुझे यहाँ से निकाल दूंगा। गौरैया अपनी छोटी चोंच से पिंजरे का तार कुतरती है।